लोग होते हैं ना कि क्रेविंग होती है 3 चीज़ें, सर एक चीज़ लेना चाहिए या चाहिए उतना कुछ चाहिए, तो आप ले सकते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, बट ये वन तो इन अ डे। एंड कॉफ़ी या ग्रीन टी लेने के बाद आप फिर ब्रेकफास्ट में हेल्दी, ब्रेकफास्ट हमेशा हेल्दी होना चाहिए, इसमें हाई प्रोटीन हाई फाइबर डाइट होनी चाहिए, कार्ब बहुत कम होना चाहिए, बिकॉज आपको वेट लॉस करना है, ना कि वेट बढ़ाना है। तो आप उसमें 2 या 1 एग वाइट, अगर मेल है तो 3 से 4 एग वाइट, बॉइल्ड वेजिटेबल्स के साथ, सपोज तो उसमें ब्रोकली ऐड कर दी या फिर बीन्स ऐड कर दी, और जूस के साथ, पाइनएप्पल जूस के साथ या मिक्स फ्रूट जूस के साथ आप ले सकते हैं। ब्रेकफास्ट अपना ही रखिए। फिर लंच और ब्रेकफास्ट के बाद के बीच में आप 1 से 2 ग्रीन टी, आफ्टर 1.5 आवर के बीच में 2 ग्रीन टी आपको लेनी है। दैन उसके बाद लंच में 2 या 3 चपाती, अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट। बॉडी वेट अभी मैंने इस वीडियो में मेंशन नहीं किया। सो दाल मस्त है, दाल में मूंग वाइट या मूंग ग्रीन या फिर येलो दाल, अरहर दाल, 1 प्लेट ग्रीन सैलेड आपको उसके साथ ऐड करनी है, और 2 से 3 चपाती। राइस या चपाती में से एक कलेक्शन करना है आपको, तो राइस या फिर चपाती, तो राइस अगर लेकर ब्राउन दैट विल बी गुड फॉर यू। सो लंच के बाद फिर आपको पाइनएप्पल जूस या फिर अगेन ब्लैक कॉफ़ी या फिर ग्रीन टी। शाम को जितना हो सके आफ्टर 3 o'clock और 4 o'clock डोंट टेक एनी काइंड ऑफ कार्ब, कैलोरीज, शुगर, आप जितना अवॉइड करोगे उसको दैट विल बी गुड फॉर यू। तो 3 बजे के बाद आपको बहुत लाइट फूड लेना है, लिक्विड फॉर्म में लेना है या फिर हाई प्रोटीन डाइट, जस्ट लाइक एग वाइट, बॉइल्ड चिकन, जूसेस या फिर ग्रीन टी, इस टाइप से। सो इसके लेने के बाद आप कोई भी फिजिकल एक्टिविटी शाम में कर सकते हैं, जस्ट लाइक वॉक, रनिंग, घर पे जंपिंग जैक, पुशअप्स, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी फॉर 30 to 45 मिनट। दैन उसके बाद आप फिर से एक ग्रीन टी ले सकते हैं, दिन में अप्रॉक्सीमेट 3 से 4 ग्रीन टी और 1 या 2 ब्लैक कॉफ़ी अगर आपको बीपी बैठी हुई है तो। सो डिनर बिल्कुल लाइट करना है, उसमें ओनली दाल और सैलेड, रात को रोटी, चपाती, दूध, ये सब अवॉइड करना है। ये एक बेसिक प्लान बताया है मैंने। रात को कई लोग दूध पी के सो जाते हैं, तो सर लस्सी ले लेते हैं, दूध ले लेते हैं, वो नहीं करना। सो टेक प्रॉपर्ली एंड फॉलो दिस प्लान। अगला वीडियो में मेंशन करूँगा वेट कैटेगरी के बॉडी, वेट लॉस टाइप, और वेट लॉस और फैट लॉस में डिफरेंस होता है। कुछ लोग कहते हैं सर वेट नहीं घट रहा है बट इंचेस में कम हो रहा है, तो उसके लिए मैं आगे वीडियो बनाऊँगा अपकमिंग। What is the difference between weight loss and fat loss? So ये this video for the weight loss plan, ये बेसिक है, बिल्कुल बेसिक। आप इसको भी अगर फॉलो करेंगे और रात का खाना अवॉइड करेंगे, आफ्टर 3 o'clock आप कार्ब्स, कैलोरीज का इंटेक कम करेंगे, तो मंथ में आपका 2 से 2.5 या 3 kg के अप्रॉक्स मिल जाएगा डेफिनेटली।